दोस्तों, मौसम बदल रहा है। इस बदलते मौसम में खांसी जुकाम बुखार इस तरीके की बहुत सी प्रॉब्लम आ जाती हैं। तो उसको दूर करने के लिए खांसी अगर आ रही है तो हम घरेलू जो अपने घर में जो ये पौधे हैं उनसे भी हम ठीक कर सकते हैं। तो ये दोस्तों ये है अमरूद का पत्ता। तो अमरूद का पत्ता पहले हम इसको धो लेंगे। इसे अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसमें मिट्टी वगैरह लगी होती है, डस्ट लगा होता है। तो पहले अच्छी से धो लीजिए और धोने के बाद फिर इसको ऐसे हम धो लेंगे। और ये औजार है, इसको भी धो लेंगे। फिर इसको हम धीरे धीरे इसको हम काट लेंगे। अब देखिएगा कि कैसे सब होता है। हम अपनी खांसी को हम दूर कर सकते हैं। बलगम जो होगा जमा हुआ होगा वो सब निकल जाएगा। हम इसके पीड़ित थे तो अपनी जो हमारे कफ जमा होता था, खांसी आती थी, इसी से हम ठीक हुए हैं। और आप भी अपने अगर जुकाम होता है, गले में खराश हो जाती है, तो इससे आप दूर कर सकते हैं। तो ये हमने पतली पतली ये हमने काट ली इस तरह से। ये और कौन सी पत्तियां हैं? ये अमरूद की पत्ती है। तो ये एक पत्ती ये हमने कर ली। बताते चलिएगा कौन कौन सी पत्तियों का इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक पत्ती और कर लेते हैं। ये भी अमरूद की है क्या? हाँ, ये भी अमरूद की है। तो ये अमरूद की पत्ती हम अच्छे से धो लिया, दोनों तरफ से धो लो। और धोने के बाद इसको भी, तो थोड़ी सी खराब पत्ती है, इसको हम अलग कर देंगे। और अच्छी पत्ती को इसको भी हम काट लेंगे इस तरह से, छोटे छोटे टुकड़ा काट करके। और फिर उसके बाद इसको हल्का सा जो है पतला पतला कूट लीजिए। यहाँ पर रखने के बाद इसको हम ऐसे ऐसे कूट लेंगे। ये पतला पतला कर लेंगे, खूब कूट जाए। ये इस तरह से कर लिया। फिर आगे पूरा वीडियो आप देखिएगा कि कैसे ये बनता है इसका काढ़ा। और खांसी को हम दूर कर सकते हैं, सर्दी जुकाम जो होगा वो भी दूर हो जाएगा। ये हो गया अमरूद की पत्ती। और ये तुलसी की पत्ती। और तुलसी की पत्ती है, ये भी हम धो लेंगे। तो इसमें हम धो लेते हैं अच्छे से। पत्तियों का धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो भी डस्ट और होगा वो साफ हो जाएगा। स्वच्छता तो अच्छा चीज़ होती ही है। कोई भी चीज़ स्वच्छ है तो उसका पहले धो लीजिए। और ये खराब जितनी है इसको हम निकाल देंगे। अच्छी पत्ती का हम इस्तेमाल करेंगे और आप भी इसका ध्यान दीजिएगा। तो जो इसको भी हमने ये धो लिया। अब धोने के बाद हम इसको भी कूच लेंगे। इसको हम ऐसे ऐसे तोड़ लेंगे, ऐसे ही इसको हाँ, हमने ये ऐसे कर सॉफ्ट लिया। होती है। ये सॉफ्ट होती है। और इसको भी हम कूच लेंगे इसी में। तो ये तुलसी की पत्ती इसी में मिल गई अच्छे से। ये तुलसी की पत्ती इसमें हो गई। अब ये जो है ये हो गई, ये है अजवाइन की पत्ती। अजवाइन की पत्ती इसको भी हम धो लेंगे बढ़िया सा। अब दो पत्ती अमरूद की, दो पत्ती तुलसी की और एक पत्ती ये अजवाइन की, ये हम इस तरह से इसको भी हम इसी में कूच लेंगे। बहुत सॉफ्ट है। और इसको भी हम ऐसे इसमें कूच करके मिला लेंगे। फिर इसके बाद ये जराकुश है। जराकुश ज़्यादा नहीं लेना है, सिर्फ ये 2 अंगुल इतना काफ़ी है। हम थोड़ा सा इसका ये इतना आप ले लीजिए। जितना भी आपका बलगम जमा होगा वो सब ठीक हो जाएगा, खांसी नहीं आएगी आपकी। और इस तरह से हम इसको भी बढ़िया से। दोस्तों, अगर मौसम बदले आप अपने घर में लगाइए और इसी तरह से अपनी खांसी को ठीक करिए। ये हमने इसमें काट करके इसको भी हमने कूच लिया। तो ये पूरा ये इस तरह से हो गया, मिल गया। अब एक चीज़ इसमें और चीज़ है। चलो स्टार्ट। ये दोस्तों अदरक है। अदरक को हम धो लेंगे और इस अदरक को हम इस तरह से
कूच लेंगे। तो अदरक तो आप लोग जानते ही हैं कि जो चाय में उसमें डाल करके पी जाती है, बहुत ही गुणकारी अदरक होती है। तो इसमें अदरक हमने डाल लिया, इसमें अदरक डाल लिया और अमरूद की पत्ती डाल लिया, जराकुश डाल लिया और हमने तुलसी की पत्ती डाल लिया और अजवाइन की पत्ती डाल लिया। तो ये हमने डाल लिया। अब इसको हम क्या करना है, फिर हम आगे बताते हैं। पूरा वीडियो अंत तक आप देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा चैनल। ये काली मिर्च है जो कि जुकाम में बहुत फायदा होता है, बलगम निकल जाएगा और सूजन जो गले की होगी वो भी ठीक हो जाएगी। तो ये काली मिर्च हम 4-5 इसमें डाल लेंगे और इसको हम अच्छी तरह से कूट लेंगे आराम से और इसमें मिला देंगे। और उसके बाद ये गुड़ है, ये गुड़ को भी हम अच्छी तरह से, काली मिर्च और अदरक और गुड़ तो आप फायदा ही जानते हैं, तुलसी की पत्ती बहुत ही गुणकारी होती हैं। तो ये हमने अदरक भी मिला लिया है इसमें। अब हम गुड़ मिलाएंगे, तो गुड़ हम इसमें अच्छी तरह से इस तरह से डालेंगे। और आप अगर चाहें तो इसको आप पानी में घोल करके भी आप कर सकते हैं। तो जब हम काढ़ा बनाएंगे तो पानी डालेंगे तो ये ऑटोमेटिक घुल जाएगा। तो इस तरह से इसमें ये आराम से इसको मिला लेंगे। ये इस तरह से इसको हम मिला लेंगे अच्छी तरह से। और फिर इसमें हम पानी और डालेंगे थोड़ा सा, जिससे कि अच्छी तरह से मिल जाए। तो ये गुड़ और सब इसी में मिल गया। अब हम आगे दिखाएंगे कि कैसे काढ़ा बनता है, इसको कितना पानी डालना चाहिए। उसको पहले अब हम इसमें ये डाल लेते हैं इस तरह से। अब इसको हम स्टार्ट करते हैं। ये अब गर्म होने से तेज उस पर कर देंगे इसमें। अब इसमें हम 2 गिलास पानी डालेंगे दोस्तों। बहुत ही पावरफुल काढ़ा बनेगा दोस्तों। अगर अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब कर लें मेरा चैनल, जिससे कि हम जितने भी वीडियो अगला बनाएंगे आपके पास पहुंच जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से हमने कर लिया। अब ये गर्म होते होते ये जब इसका आधा 1 गिलास बचेगा तब इसको छानना है। दोस्तों मेरा ये काढ़ा कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर करिए। धन्यवाद।